बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम सलीम अली है और मेरे चैनल का नाम है सलीम गोड फार्म। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है कि अगर कमज़ोर जानवर हो तो हम उसको फरबा किस तरह से करें। और ये भी बात है कि अगर जानवर खाना ना खा रहे हों, सही तरीके से चर ना रहे हों, चराई ना कर रहे हों, तो इसको ज़्यादा खाने के लिए इसके साथ क्या किया जाए। तो ये किसान भाइयों और बकरी पाल हजरात जो हैं, ये इनके लिए बहुत परेशानी का बायस होता है और मुख्तलिफ़ किस्म की मेडिसन ला ला कर अपने जानवर को दे रहे होते हैं और जानवर तब भी सही तरीके से खाना पीना स्टार्ट नहीं करता है। दोस्तों, इसकी चंद वजूहात होती हैं। खुराक अगर जानवर ही खा जाए, क्योंकि आमतौर पर ये जो अजनास होती हैं इनके चारा वगैरह के लिए, ये सारी ज़मीन से आ रही होती हैं और मिट्टी वगैरह अक्सर होती है, तो इससे इनके पेट में कीड़े बनते हैं और जानवर बदहज़मी का शिकार होता है और थोड़ा ही खाना पीना करने के बाद वो एक साइड पर होकर बैठ जाता है। और ये अगर इस तरह से ये मरहला शुरू ही रहता है तो आपका जानवर कभी फरबा नहीं हो सकता और कभी भी नफ़ा किसान को नहीं दे सकता है। अब अगर इस तरह का केस हो गया है तो इसको हल किस तरह से करना है। मेरे भाइयों, आपने नमक का इस्तेमाल लाजमी तौर पर जानवर को करवाना है। डेले इसके मिल जाते हैं नमक के, या तो आप खुलियों में डेले वगैरह इनके रख दें या फिर नमक इनका बनाकर रख लें और वो हफ्ते में एक बार लाजमी तौर पर दिया करें ताकि कोई भी किसी किस्म का इन्फेक्शन या कीड़ा मकोड़ा जानवर में ना बने और जानवर सही तरीके से खाए पिए। अब इसके लिए अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपको लिवर टॉनिक का मशवरा देता है। तो मेरे भाइयों, लिवर टॉनिक के बगैर ही मैं एक सादा सा फार्मूला आपको बताऊंगा जिससे आपका जानवर जो है अच्छी चराई पे लग जाएगा, इसका हाजमा बिल्कुल दुरुस्त हो जाएगा और इसके रिजल्ट आपके सामने एक हफ्ते के अंदर आना ही स्टार्ट हो जाएंगे। आपने इसके लिए क्या करना है, आपने इसके लिए 2 अदद आपने ले लेने हैं लेमन और 1 अदद आपने ले लेना है प्याज और इसमें तकरीबन 20 या 30 रुपए का आपने अदरक डाल लेना है और कोई 5 से 6 डंठल या टहनियाँ आपने पुदीने की ले लेनी है। इन सब को आपने एक साथ कूट लेना है। कूटने के बाद आपने आधी चम्मच निहार मुंह जानवर को सुबह के वक्त देनी है। आप देखेंगे कि आपका जानवर एक हफ्ते के अंदर अंदर ठीक होना शुरू हो गया है। तो भाइयों, आपने ये चीज़ ये अमल करने के बाद आपको इंशाल्लाह रिजल्ट तो अच्छे मिलेंगे ही, लेकिन नेक्स्ट टाइम से आपने नमक इसका इनका बना लेना है। इसकी रेसिपी मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट अगली वीडियो में आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। वो आपने हफ्ते में एक दफ़ा लाजमी दिया करना है। इससे आपका जानवर बिल्कुल सेहतमंद और इस तरह के कोई भी पना की बीमारी या और किसी किस्म की पेट से रिलेटेड कोई भी बीमारी आपके जानवर को नहीं लगेगी। तो वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो आपका दिल करे तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें। इससे ये होगा कि मेरी हौसला अफजाई होगी और मैं अगली वीडियो के लिए आपके सामने इंशाल्लाह फिर दोबारा हाज़िर हूँगा।